वेलकम बैक फ्रेंड ऑन माय यूट्यूब चैनल केमिस्ट्री सर अनीश कुमार आज़ाद। और आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे पॉजिटिव एनर्जी की। मीन्स पॉजिटिव एनर्जी करने का सेंस है कि हम लोग ने जो सेंट्रल इंस्पेक्टर का कोर्स कर रखा है और उससे रिलेटेड जो भी जानकारी हो रही है वो सबसे पहले मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से आपको जानकारी दे रहा हूं। और इसी के तहत एक ट्वीट है श्री पीयूष गोयल जी की, जो माननीय रेल मंत्री भारत सरकार के द्वारा बनारस आने क्रम में एक ट्वीट किया गया था, तो उसका मैं जिक्र कर रहा हूं। यह कल का ही ट्वीट है, मतलब आज आपका 15 मार्च का ये ट्वीट है। तो उसमें जो है श्री पीयूष गोयल जी ने देश की सांस्कृतिक विरासत का प्रतीक वाराणसी शहर के रेलवे स्टेशन को एयरपोर्ट की तरह विकसित किया जाएगा जैसे शब्दों का इस्तेमाल किए हैं। और उसमें इन्होंने बताया है कि कैसे यहाँ की लाइटिंग, साफ़ सफाई, यात्री सुविधा से पूरा परिसर के विकसित करने का प्लानिंग किया जा रहा है। तो निश्चित रूप से ये अच्छी खबर है कि अगर रेलवे स्टेशन जो है वाराणसी रेलवे स्टेशन, चूँकि हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का ये संसदीय क्षेत्र है, तो वहाँ से जो है एक अच्छी खबर ये आ रही है कि जो साफ़ सफाई से संबंधित काम को बहुत तेज़ी से हो रहा है। तो निश्चित रूप से यहाँ सेंट्रल इंस्पेक्टर का और मलेरिया इंस्पेक्टर हो चाहे फूड सेफ्टी ऑफिसर हो, इस टाइप का जो पोस्ट है वो निश्चित रूप से आने की और संभावना है। जो सीटें हैं उसको बढ़ाया जाएगा, तो इस पर भी मेरी नज़र रहेगी। और जैसे ही अगर वहाँ से कुछ खबर निकल के आती है तो मैं सबसे पहले अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक पहुँचाऊँगा। तो इसी के साथ आज का ये सेशन जो इन्फॉर्मेशन सेशन है पॉजिटिव एनर्जी के साथ मैं अपने सेशन को समाप्त कर रहा हूँ। और आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अगर मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि आपका लाइक, शेयर और सब्सक्राइब की बदौलत ही मैं इतनी एनर्जी के साथ वीडियो बना रहा हूं। और आपका बस एक ही सपोर्ट चाहूँगा, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच।